नमस्कार दोस्तों, मैं मनोज टिकारिया। टोटल नुस्खे में आपका स्वागत। कभी-कभी ऐसा होता है कि हम जब रात में सोने को जाते हैं, तो खाँसी आ जाती है और खाँसी इतनी आती है कि हमारी नींद खराब होने लगती है और पता चलता है कि घर में कोई दवाई मौजूद नहीं है, उपलब्ध नहीं है। तो आप ऐसा कीजिए, एक फ्राइंग पैन पर या तवे पर थोड़ी-सी अजवाइन डालकर उसे भून लीजिए और उसे वैसे ही गरम-गरम खा जाइए। खाते के साथ आपको खाँसी से छुटकारा मिल जाएगा और आपकी बढ़िया-सी नींद आ जाएगी। दोस्तों, इस नुस्खे को आप ज़रूर आज़माइए और अगर पसंद आता है तो अपने दोस्तों को भी बताइए और इस नुस्खे को शेयर भी कीजिए।